तो गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आरएस व्लॉग्स। तो गाइस हम लोग अपनी महारवन 5 वर्जन 4 के किट चेक करने वाले हैं कि क्या क्या टूल मिलते हैं, इतने सारे पैसे लेते हैं और उसके साथ क्या क्या मिलते हैं वो देखने वाले हैं। तो चलो देखते हैं। पीछे की सीट खोल लेते हैं। यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है और एक मेडिकिट मिल जाती है। तो यहाँ पे पेज टेस्ट का हैंडल मिल जाता है, ये रहा। और यहाँ पे और कुछ नहीं मिल रहा है, हमने बहुत ढूंढा लेकिन नहीं मिला। फिर हमको पता चला कि टूल्स यहाँ पे मिलते हैं, सीट के पीछे मिल जाते हैं। ये रहा पेज टेस्ट, ये रही एलेंकी। और एलेंकी को निकाल लेते हैं और वो ये कहाँ पे लगते हैं वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। और ये रही एलेंकी, ये यहाँ पे लग जाएगी और ये यहाँ पर भी लग जाएगी, यहाँ पर नहीं लगेगी। और इस तरफ भी यहाँ पे लग जाएगी और यहाँ पे लग जाएगी, साइड की फेरिंग में लग जाती है। और ये रहा पेज टेस्ट, उसको निकाल लेते हैं पहले। तो गाइस ये रहा पेज टेस्ट और पेज टेस्ट का हैंडल इसमें डाल देते हैं। ये डाल दिया, अभी ये यहाँ पे लगेगा, ऐसे स्क्रू खोलने में काम आता है। और फिर से रख देते हैं। ये भी रख देते हैं। तो गैस इसके साथ दो टूल्स मिल जाते हैं, एक एलेंकी मिल जाती है जो साइड फेरिंग में लगती है और पेज टेस्ट मिल जाता है, वो स्क्रू खोलने में काम आता है। और दूसरी हम अलग से ले लेंगे। ये रहा ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कनेक्ट करके बताते हैं कि कैसे कनेक्ट करते हैं, लोकेशन कैसे दिखाते हैं वो भी बता देंगे। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जल्दी से 1000 सब्सक्राइबर करवा दो। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय, टेक केयर।